भी हो 100% ठीक हो जाएगी। किसी भी मेडिसिन की जरूरत नहीं है। नमस्कार साथियों, योग विद माया चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे खर्राटों के बारे में। ये खर्राटे क्या है? स्नोरिंग, जिसे स्नोरिंग कहते हैं, खर्राटे कहते हैं। खर्राटे लेने वाले को तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जो भी खर्राटे लेता है उसे तो पता ही नहीं चलता। आप उसे बाद में कहोगे कि आपको खर्राटे आ रहे थे तो मानने को भी तैयार नहीं होगा। उसके लिए तो वीडियो बनानी पड़ती है कि देखो आपको खर्राटे आ रहे थे।